नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे आरजी टेक्निकल व यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जो है कि आपको बताने वाला हूँ आप अपने फ़ोन से साउंड इफेक्ट कैसे मतलब कि ढूंढ सकते हो। अगर आप कोई ब्लॉगर हो या फिर कोई आप वीडियो बनाते हो, फनी वीडियो बनाते हो, तो उसके अंदर जो है कि आपको कुछ इफेक्ट्स लेने होते हैं। जैसे आप मान लीजिए काव के हो गए या फिर किसी और के हो गए, मान लीजिए अभी जैसे बंदूक के हो गए, और भी बहुत ही मतलब इफेक्ट होते हैं। इसके अंदर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। या फिर कोई जानवर का हो गया, जैसे शेर का हो गया या फिर बकरी का आवाज़ हो गया, इस तरीके के आपको यहाँ पर बहुत सारी आवाज़ें मिलेंगी। ठीक है, आपको मैं अभी फ़ोन के स्क्रीन पे लेकर चलूँगा, वहाँ पर आपको एक एक करके प्ले करके आपको सुनाऊंगा कि किस तरीके की जो कि आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट मिलने वाले हैं। इसके अंदर आपको बहुत सारे इफेक्ट्स मिल जाएंगे, साउंड इफेक्ट बहुत सारे आपको। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। ले चलता हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पे और वहाँ पर जो कि आपको अच्छी तरीके से दिखा देता हूँ कि इस एप्लीकेशन के अंदर आपको कितने साउंड इफेक्ट मिलने वाले हैं। और अलग अलग साउंड इफेक्ट आपको मिलेंगे। एनिमल के लोगे तो एनिमल के मिलेंगे, और जानवरों के, और बाकी और भी मतलब बहुत सारे आपको मिलेंगे यहाँ पे साउंड इफेक्ट। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी जो है कि मैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पे आ चुका हूँ और अभी यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से जो है कि आप अपने फ़ोन से बहुत सारे मतलब साउंड इफेक्ट कैसे निकाल सकते हो अपने फ़ोन से। ठीक है, तो आपके फ़ोन के अंदर बहुत सारे साउंड इफेक्ट है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन की ज़रूरत लगेगी। इस एप्लीकेशन का नाम है साउंड इफेक्ट, और इसका लिंक भी मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। जैसे आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हो, उसके बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे इफेक्ट्स मिल जाएंगे। जैसे आप देखते हैं कितने सारे आपको यहाँ पे इफेक्ट्स मिल रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अभी मैं एनिमल्स का दिखा देता हूँ आपको। जैसे मैं एनिमल्स पे क्लिक कर दिया, उसके बाद यहाँ ऐड आएगी, ऐड को मैं कट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने सारे आपको मिल जाते हैं। डॉग वाला, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके फ़ोन में बहुत सारे जो है कि आपको ये साउंड मिल जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट आपके फ़ोन में बहुत सारे आपको मिल गए। तो यहाँ पर अभी आप देखेंगे तो आपको बहुत सारे इधर भी आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर भी अलग अलग जो कि आपको यहाँ पे कैटेगरी बना के दी गई हुई है। तो यहाँ पे जैसे मैं फ़नी इफेक्ट्स पे क्लिक करता हूँ तो ऐड आई, इस ऐड को आपको कट कर देना होगा। तो यहाँ से तो इसी तरीके से आपको यहाँ पे बहुत सारे जो साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। जैसे कि अभी मैंने आपको कुछ सुना भी दिए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको अलग अलग कैटेगरी बना के दी गई है। इसके अंदर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे टीवी और गेम्स की भी कैटेगरी है, इसके अंदर भी आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। तो अभी जैसे कि मैंने आपको साउंड इफेक्ट्स तो सबका दिखा दिया। ठीक है, लेकिन अगर आपको इन्हें अपने मतलब कि लगाना है, व्लॉग बनाते हैं या फिर कोई फ़नी वीडियो बनाते हैं या फिर कुछ ऐसा बनाते हैं जिसके अंदर आपको ये साउंड इफेक्ट डालना है, तो आप ये कैसे मतलब उसके अंदर डाल सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में जो है कि आपको
या फिर या किसी दूसरे फ़ोन में आपको जो है कि साउंड रिकॉर्डिंग जो होता है उसे अनेबल कर लेना है आपको। जैसे मैं दिखा देता हूँ, सब फ़ोन में जो है रिकॉर्डिंग करने का एक ऑप्शन दिया जाता है, तो आप उसको अनेबल कर दोगे। जैसे आप देखेंगे वॉइस रिकॉर्डर जो है, तो इस तरीके से आपके भी फ़ोन में होगा एक एप्लीकेशन, उससे आप जो है कि उसे ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद आप जैसे इन्हें प्ले करेंगे तो सब रिकॉर्ड हो जाएगा उसके अंदर, ठीक है। तो या फिर आप दूसरे फ़ोन में भी आप रिकॉर्ड कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर अभी तक आपने फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पर भी जो कि मैं बहुत ही न्यू एप्लीकेशन जो आते हैं वो मैं सबसे पहले आपको वहाँ पर भी बता दूंगा। और अगर किसी एप्लीकेशन का अपडेट आएगा तो भी मैं आपको इंस्टाग्राम पर ही बताऊँगा। और अगर आपको कोई दिक्कत होती है, अगर कुछ पूछना है तो आप इंस्टाग्राम पर मुझसे पूछ सकते हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही।